ये ठेकेदार मिठाई खाने के लिए हाथ धो रहा था कि तभी ये मजदूर खटिया के पीछे से आकर चुपके से उस मिठाई को चुरा के खाट के गोरा के होल में छुपाने लगता है। तो यह कहता है, ठेकेदार साहब कुछ मिठाई हमें भी दे दें, क्योंकि मकान मालिक हम मजदूरों के लिए मिठाई भेजता है, लेकिन खा आप जाते हैं। तब ठेकेदार कहता है, 2 कौरी के नौकर अपनी बकवास बंद कर और ये बोतल मुझे देकर यहाँ से निकल। फिर ये मिठाई खाने के लिए खोजता है तो पूरी की पूरी डिब्बा यहाँ से गायब रहता है। उसके बाद ये मजदूर मिस्त्री से कहता है, अरे वाह, बड़ी सफाई दिखाई है आपने, वैसे हम उस मिठाई को कैसे निकालेंगे? तो मिस्त्री कहता है, तुम उसकी चिंता मत ले, मैं खानदानी लुटेरा हूँ, जब मिठाई निकालूंगा तो अपनी आंखों से देख लेना। कि तभी ठेकेदार दौड़ते हुए यहाँ आकर बोलता है, मेरा मिठाई जिसने भी चुराया है वह अपने मन से दे दो, नहीं तो अगर मुझे पता चला कि तुमने से किसी ने मिठाई चुराई है तो मैं उसकी 4 हफ्ते की सैलरी काट लूंगा। तब ये दोनों सोचता है कि जल्दी से चल के मिठाई खा जाता हूँ, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। कि तभी ठेकेदार का चमचा इसे जाते हुए देख उसे बताने चला जाता है। तो फिर आगे जो हुआ उसे देखने से पहले एक लाइक करके कमेंट में जय श्री राम का नाम जरूर लिख देना। कि तभी इसे मिठाई निकालते हुए ठेकेदार पकड़ लेता है।